क्या है ये? सॉरी, ठीक नहीं है आंटी? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। सॉरी, सॉरी। अरे सॉरी। कुछ तो गड़बड़ है। They ask you how you are, you just have to say that you're fine. I'm sorry. तू डोलो लेके आएगी? Sorry. हे प्रभु। क्या ना मेरे टाइम आते टाइम। मुझे अपने घर जाना है। सॉरी यार। Yeah, 1 month. सॉरी सर्दी हो गया। सॉरी अरे भाई तू डोलो लेके आ रहे। गया बाबा। चला जा। हे राम 200 रुपए दे और 50 रुपए कट ओवर एक्टिंग के वजह। बहुत हालत खराब है रे पापा। दोनों लेके आएंगे नहीं। सॉरी भाई। साले का खोपड़ी तोड़। Oh my God. सॉरी भाई, सॉरी यार, डर मत है। अरे भाई वो कोरोना के बाद है ना एक नया बीमारी आ रहा है चाइना से, वो हो गया देखो इतना शोर का आता है ना जब शरीर भी उछल जाता है उसमें। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया? मेरे को नहीं मालूम भाई, मेरे घर पे चिल्लाएंगे, मेरे को पैसा चाहिए। अरे भाई क्या पैसा यार, मैं जा रहा है भाई, तू देख ले यार, मैं जा रहा है यार भाई। साले का खोपड़ी तोड़। क्या हुआ? I'm sorry. अरे यार डोलो लेके आ रहे व्हाट? अच्छा सॉरी। किधर है तू? जल्दी आना हो गया रे। हाँ। अरे भाई